हाँ तो गाइस हम जा रहे हैं मोरतल तो मनाली। और ये हमारे भाई ड्राइवर साहब, भाई कर दो जरा ड्राइवर साहब। और ये हमारे पीछे आ गए प्रधान जी लोनी वाले। भावे लोनी वाले प्रधान भाई काले। ये देखो भाई ये हमारे पीछे बंदे और ये देखो भाई ये पूरा ग्रुप बैठा हमारा। ये देखो। हाँ तो गाइस फाइनली हम आ गए हैं हवाई जहाज ढाबे पे। ये देखिए हमारा हवाई जहाज ढाबा। देखिए गाइस ऊँट भी खड़े हैं यहाँ पे, ऊँट में सवारी भी कर सकते हैं। और ये फाइनली हम पहुंच चुके हैं एरोप्लेन।